आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। तो आज मैं आप सबको डिस्कवर कराऊंगा अलीगंज कॉलोनी। ये कॉलोनी बेहद खूबसूरत है, ग्रीनरी का कोई सवाल नहीं। यहाँ पे 2-2 किलोमीटर तक कोई फैक्ट्री नहीं, नो एयर पोल्यूशन फ्री जगह है ये। यहाँ पे बहुत ज़्यादा पेड़ हैं, जिससे ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा है। अभी अलीगंज कॉलोनी में 4 फ्लैट्स ऑक्यूपाइड हैं, बाकी के 12 फ्लैट्स अभी नॉन ऑक्यूपाइड हैं। तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं, यहाँ पे काफ़ी खाली प्लॉट पड़े हैं, तो उनको ख़रीदने के लिए आपको डिस्कस करना होगा एक नंबर पे। वो नंबर है 935802511039। अगर आप इस पे संपर्क नहीं कर पाते तो आप संपर्क करिए 93582547 ये एक DDC कंपनी। ये भाई क्या बना रहे हैं आप लोग? वीडियो यहाँ पे आपको बराबर में स्टेशनरी और खाने की कई शॉप्स मिल जाएगी। यहाँ पे ब्लिंकिट जैसी एप्लीकेशंस अवेलेबल नहीं है। ये जगह भी पोल्यूशन फ्री है। प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक माय चैनल। आपके सपोर्ट से ही मैं आगे बढ़ूँगा और ये इन्फॉर्मेशन दूसरे लोगों को पहुँचेगी। बाय बाय।